हिकअप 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 का अर्थ होता है हिचकी, हिचकी लेना, हिचकी आना, गड़बड़ी यानी किसी सिस्टम में किसी चीज़ में कोई गड़बड़ी आ जाती है तो उसको भी हिकअप कहा जाता है। गड़बड़ी होना या झटके खाना। आपने देखा होगा कई बार बाइक या गाड़ी भी झटके खा खा के चलती है तो उसको भी हिकअप कहा जाता है। इसको इन सेंटेंसेस से और अच्छे से समझ लेते हैं। शी गेव अ लाउड हिकअप। उसने एक जोरदार हिचकी ली या उसे एक जोरदार हिचकी आई। देयर हैज बीन अ स्लाइट हिकअप इन आवर मेलिंग सिस्टम। हमारे मेलिंग सिस्टम में थोड़ी गड़बड़ी आई है। चैनल पे और भी वीडियोस हैं जिन्हें आप जाके देख सकते हैं। लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा।